प्रकृति ने हमें अनेक अद्भुत और शक्तिशाली जीव दिए हैं। उनमें से एक है हार्पी ईगल, जिसे दुनिया का सबसे ताकतवर ईगल कहा जाता है। ये अमेरिका के घने वर्षावनों में पाया जाता है और इसे रेन फॉरेस्ट ईगल भी कहा जाता है। यह लगभग 3.5 फीट लंबा होता है। इसके पंख फैलाने पर लगभग 6.5 फीट तक हो सकता है। इसका वजन लगभग 10 किलो तक होता है। हार्पी ईगल के पंजे भालू, ग्रिजली बेयर की पंजों जितने बड़े होते हैं। इनके पंजों की पकड़ इतनी मजबूत होती है कि यह बंदर और स्लॉथ जैसे बड़े जानवरों को उठा सकता है। जंगल में यह लगभग 25 से 35 साल तक जीवित रह सकता है। इसके सिर पर पंखों का ताज, फेदर क्राउन होता है, जो इसे बहुत ही शाही और डरावना रूप देता है। ऐसे ही और रोचक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।